चिलचिलाती धूप, सुलगती जमीन और आग उगलता आसमान। ऐसे में ठीक दोपहर में किसी वीराने में जाकर सुहानी मौसम का आनंद महसूस ना, हाँ आप पागल कह सकते हो। मगर निरंतर लगातार जीवन कुरेदता श्रमिक हूं मैं, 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 श्रमिक हूं मैं। एक घर था, बड़ा सा, पुराना सा, बहुत पुराना, जहाँ हर साल गर्मियाँ आती थी छुट्टियाँ बिताने, छोटी छोटी फ्रॉक पहने बिस्तरा थाने, जहाँ कई कहानियाँ तंबाकू सनी महका करती थी। घेरा बनाए जादुई घर था बड़ा, उस घर में खुद सूरज आता था जगाने, सुबह की चाय बनाने। परिंदे नन्हे नन्हे हर रंग के दीवारों पर बैठ बरस कर उड़ा करते थे पंखों को फैलाए। हवाएं कभी कुनकुनी तो कभी नरम सी सतरंगी दुपट्टा लहराया करती थी आंगनों में धूप संग। वो लंबी लंबी घुमावदार सीढ़ियां जाके सीधे मिलती थी बादलों से, जहां से रोज चांद उतर के आता था चुपके से दबे पांव और चट कर जाता था खट्टा मीठा अचार। फरिश्ते टहला करते थे पैरों से बात करते हुए, रेशमी साल ओढ़े। उस घर पर खुदा की नियामतें बरसती थी, खाली बर्तन बरकत से भरे रहते थे। जहां सोने चांदी सी मिट्टी जगमगाती थी, जहां खुशियां दुख में भी मुस्कुराती थी, जहां थोड़े में भरपूर गुजर होती थी, जहां मुश्किलें बहन बेटी की तरह रहती थी। निराला था घर वो करामातों से भरा, जज्बातों के जवाहरातों से भरा। पर एक दिन उसे किसी की नजर लग गई, पैसों की आहटों से उसकी नींव हिल गई। सारे परिंदे चकरा गए, फरिश्ते घबरा गए। रुपया नाग बन के आया और उस घर को निगल गया। मेरी पत्नी, ऐसा नहीं कि बच्चों की पुस्तकों की जिल्द नहीं बांध सकती। टांड से कनस्तर नहीं उतार सकती, ऊंचाई पर लगे जाले नहीं साफ कर सकती, दुधिये का बिल नहीं चेक कर सकती, भारी गद्दों को धूप नहीं दिखा सकती, दीवार पर कील नहीं ठोक सकती, सूखते कपड़े उठाने को आतुर बंदर नहीं भगा सकती। वह यह सब करती है, मेरी अनुपस्थिति में अक्सर करती भी है। लेकिन जब मैं होता हूँ घर, तब अपना काम करते हुए पत्नी ऐसे ही कुछ काम मेरे ऊपर भी डाल देती है।
विश्वास मानिए, ऐसे ही कुछ काम करते हुए मुझे उतनी ही खुशी मिलती है जितनी पत्नी को मुझे ऐसे ही काम सौंपकर। मैं जानता हूँ मेरी कविता कि तुम मेरे सवालों का जवाब नहीं दोगी, क्योंकि मोहब्बत के शब्दकोश में जितने शब्द होते हैं तुम खर्च कर चुकी हो सब के सब। ना अब तुम्हारे पास कोई सवाल है मेरे लिए और ना मेरे किसी सवाल का जवाब। फिर भी मैं पूछ लेता हूँ कुछ सवाल जो एक अरसे से परेशान किए हुए है मेरे हमकदम। माथे पे चंदन की टीके सी हमारी मोहब्बत क्यों आंसू बनकर आंखों में दफन हो चुकी है हमेशा के लिए। मुझे याद है जान, मैं तुमसे बात करने से पहले रात रात भर जाग कर बोलने का अभ्यास किया करता था, मगर तुम इतना बोलती थी कि मुझे बोलने का मौका नहीं देती थी। मुझे अच्छा लगता था, मुझे तुम्हारी आवाज मंदिर की आरती सी लगती थी। तुम बोलती थी, मैं सुनता रहता था, लेकिन अब जब तुम्हारी आवाज मेरे लिए सांसों सी जरूरी हो गई है तो तुम्हारे पास शब्द नहीं है। क्यों जानू? मैं जानता हूँ स्वीटू, तुम मेरी किसी बात का जवाब नहीं दोगी। और मैं ये भी जान गया हूँ कि मोहब्बत खामोश लम्हों में शुरू होती है, बोलने लगती है, चीखती हुई किलकारियों के दौर तक पहुँचती है और खामोश हो जाती है। जो कुछ भी कहना है कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो। तेजाबों से भरी नदी में बनकर नाव ताव से टहलो। जो कुछ भी कहना है कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो। मौसम की खुलती पाँखों में, चिड़िया की विस्मित आँखों से लेना है तो नई सुबह लो। जो कुछ भी कहना है कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो। पिघली बर्फ हुई खामोशी, जो हर घर है गई परोसी। जितनी सहन शक्ति है सह लो। जो कुछ भी कहना है कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो। टूटे उपनिवेश के बंधन, लौटे गीतों का भोलापन। माचिस की तीली सा जल लो। जो कुछ भी कहना है कह लो, जो कुछ भी कहना है कह लो।
कहाँ गांव की माटी, बदल गए हैं लोग हमारे गांव में, हमारे गांव में। भाईचारा अपनेपन का लोप हो गया, लगता है जैसे ईश्वर का कोप हो गया। भाईचारा अपनेपन का लोप हो गया, लगता है जैसे ईश्वर का कोप हो गया। ठंडी परी अलावे जैसे मना रहे हो तो हमारे गांव में, हमारे गांव में। गली गली बट गई, बटे रिश्ते सारे, खोज खोज कर मानवता को पग पग हारे। गली गली बट गई, बटे रिश्ते सारे, खोज खोज कर मानवता को पग पग हारे। अपनी करनी का फल ही तो लोग रहे हैं भोग हमारे गांव में, हमारे गांव में। बापू की आंखों में सन्नाटा गहरा है, हर होठों पे कैसा आतंकी पहरा है। बापू की आंखों में सन्नाटा गहरा है, हर होठों पर कैसा आतंकी पहरा है। कुशल क्षेम ना पूछे कोई, कहे ना उपमा जो हमारे गांव में, हमारे गांव में। बदली कहाँ गांव की माटी, बदल गए हैं